सोचो आप एक शांत डेजर्ट टाउन में रहो और हर समय आपको हम की आवाज सुनाई दे, पर मशीन और लोगों को कुछ भी ना लगे। ये होता है मैक्सिको के टाउस टाउन में। कुछ लोग ही ये लो फ्रीक्वेंसी हम सुन पाते हैं। साइंटिस्ट ने रिसर्च की, ना मशीन ना अर्थक्वेक कोई भी ऐसा साउंड मैच नहीं करता। लोग कहते हैं कि इस आवाज से उन्हें हेडेक, इंसोम्निया और एंजाइटी होती है। क्या ये एक सीक्रेट गवर्नमेंट एक्सपेरिमेंट है या एक नेचुरल फेनोमेना टाउस हम, जिसका राज आज तक कोई भी नहीं समझ पाया।